वो ब्रोस क्या कर रहे हैं आपके बाइकिंग गैंग अब? वो तो अब सब सेटल हो गए यहाँ वहाँ, लेकिन मैं सिर्फ बाइक्स चलाता हूँ। आज की तारीख में भी बाइक्स चलाता हूँ मैं। मुझे अब इनफैक्ट जस्ट बिफोर दिस 2 दिन पहले मैं रेस ट्रैक पे था दिल्ली में, बुध इंटरनेशनल सर्किट, और मैं बाइक चला रहा था क्योंकि मेरा एक ब्रांड है अप्रिलिया मोटरसाइकिल्स, जी जी। तो उसके लिए मैं ऐड कर रहा था एंड आई वाज एंजॉयिंग। इट्स रोमांस फॉर मी, आई लव मोटरसाइकिलिंग। क्या फील होता है बाइक चलाकर? जब भी मैं गुस्सा होता हूँ, जब भी मैं सैड होता हूँ, जब भी मैं खुश होता हूँ, द ओनली रिलीफ फॉर मी, एक ही रिलीफ है मेरा, बाइक चलाओ। तो मेरा जो भी है अंदर इमोशंस में बाइक चलाते हुए सब निकल जाता है।